एक घने जंगल में एक खुशहाल तोता परिवार रहता था। उस परिवार के सबसे बड़े सदस्य थे पापा तोता, मम्मी तोता और उनके दो नन्हे से बच्चे। सब मिलकर वो हर दिन नए नए रोमांचक अनुभव करते थे, एक दूसरे की मदद करते थे और साथ में बहुत मजे करते थे। आगे की कहानी में पता चलता है कि उन्हें किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ता है और कैसे वो सब मिलकर उनका हल निकालते हैं।